बताइएगा वकार बगा, बताइएगा रेस्क्यू के हवाले से क्या हालात है वहाँ पे, इमदादी कार्रवाइयाँ कहाँ तक पहुंची हैं, इस हवाले से जरा आगाह कीजिएगा। जी, इमदादी कार्रवाइयों के हवाले से जो ISPR के मुताबिक चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ने भी अपनी आर्मी को ऑर्डर जारी कर दिया है कि वो तमाम इमदादी कार्रवाइयों में पेश हों। इसके अलावा रेस्क्यू का भी जो मीरपुर का लोकल इंतजामिया है, उन्होंने भी रेस्क्यू ऑपरेशन शुरू कर दिए हैं। इसके जो वजीर आजम राजा फारूक हैदर खान साहब हैं, वो भी लाहौर के दौरे पर थे। वो दौरा इस वक्त उसको मुख्तसर करके मीरपुर के तरफ रवाना हो चुके हैं।